दोस्तों नमस्कार, आपका अपना चैनल पिंटू बाइक रिपेयर में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि बाइक का ब्रेक जब पकड़ता है तो आवाज़ करता है। बरसात में दोस्तों अक्सर ये समस्या आता है कि ब्रेक मारने पर आवाज़ आता है चूं चूं, तो उसी के बारे में आज हम लोग सीखने वाले हैं कि ये ब्रेक मारने के बाद कहाँ से आवाज़ आता है और इसका प्रॉब्लम कैसे सोल्व करें। तो वीडियो में बने रहिए। दोस्तों अक्सर ये होता है कि ब्रेक मारते हैं हम तो चों चों का आवाज़ आता है, तो पानी जो है ब्रेक शू में चल जाता है, जिसके कारण ब्रेक शू फूल जाता है, तो ब्रेक शू पकड़ने लगता है, तो ब्रेक शू से आवाज़ आने लगता है। तो उसी ब्रेक शू को आज हम रगड़ कर अच्छा ढंग से उसको साफ़ करके फिर से फिट करेंगे। तो चलिए पहले चक्का के हम हब को बालू कागज़ से रगड़ लेते हैं। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हम चक्का को अच्छी तरह से चारों बगल रगड़ ले रहे हैं ताकि ब्रेक लगे ना। क्या होता है दोस्तों, ब्रेक मारने के बाद ब्रेक छोड़ता नहीं है, जिसके कारण बाइक से आवाज़ आता है चों चों का। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ब्रेक शू को भी अच्छे ढंग से साफ़ करने की कोशिश कर रहे हैं बालू कागज़ से। बालू कागज़ सर्च पाता जो भी आप कहें उससे हम साफ़ कर ले रहे हैं। देख सकते हैं दोस्तों ब्रेक शू दो ठे होता है, दोनों को अच्छे ढंग से साफ़ कर लेना है। साफ़ करके दोस्तों फिर उसी तरीके से हम कसेंगे। तो चलिए ब्रेक शू को खूब बढ़िया हम साफ़ कर लेते हैं, रगड़ लेते हैं उसको बालू कागज़ से। तो दोस्तों अगर चैनल पे नए हैं तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और वीडियो में किसी तरह का कोई डाउट हो तो कमेंट में अपना राय ज़रूर दीजिएगा, अपना डाउट ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आप देख सकते हैं इस बाइक में प्रॉब्लम यही था कि ब्रेक मारने पर आवाज़ आ रहा था। अक्सर ये होता है दोस्तों बरसात में कि पानी में अगर गाड़ी खड़ा कर दे तो गाड़ी में पानी जाने के बाद ब्रेक शू हल्का फूल जाता है और ब्रेक मारने पर चों चों का आवाज़ आने लगता है। तो बाइक का चक्का खोलकर ब्रेक शू को खूब बढ़िया रगड़ ले और चक्का का हब को भी अच्छे ढंग से रगड़ ले और उसके बाद फिट करें, ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। चलिए दोस्तों चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर